भारतीय मौसम भवन देर सुरे जे आबहावार पूर्वाभास जारी करेछे से एक नजरे जेने नेवा जाक आज के मुख्य बिंदु ये है कि दक्षिण पश्चिम और उसके साथ ही हुए पश्चिम मध्य बंगोपसागर में बना हुआ जो साइक्लोनिक स्टॉर्म मंथा वो कल 28 अक्टूबर सुबह में प्रभावशाली होके सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म में रूपांतरित होने का संभावना है और कल शामों में उसको आंध्र प्रदेश तटों में मछलीपट्टनम और कलिंग पट्टनम के बीच में काकीनारा के आसपास में पार करने का संभावना है और एक डिप्रेशन पूर्व मध्य अरब सागर में बना हुआ है और इस दो तो सिस्टम के लिए अत्यंत भारी वर्षा देखा जाएगा कोस्टल आंध्र प्रदेश में 27 से उनतीस अक्टूबर तक सौराष्ट्र कच्छ में सताईस अक्टूबर में उड़ीसा में अठाईस उनतीस अक्टूबर में छत्तीसगढ़ में 28 अक्टूबर में पिछले 24 घंटे की मौसम की अवलोकन ये है कि अत्यंत भारी वर्षा देखा गया है सौराष्ट्र कच्छ की अमरेली डिस्ट्रिक्ट में बहुत भारी वर्षा दर्ज किया गया है सूरत डिस्ट्रिक्ट में गुजरात के और साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट में कोंकण गोवा की और कोस्टल कर्नाटक की उत्तर कनाड़ा डिस्ट्रिक्ट में भारी वर्षा दर्ज किया गया है केरला कोस्टल आंध्र प्रदेश यह नाम मध्य महाराष्ट्र पूर्व राजस्थान लक्षद्वीप में अगर हम साइक्लोनिक मंथा के बात करें तो पिछले छः घंटा में उत्तर पश्चिम के और बारे और आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे चौरासी दशमिक छः डिग्री ईस्ट ट्वेल्व दशमिक नौ डिग्री नॉर्थ में स्थित है जो चेन्नई से 480 किलोमीटर पूर्व में है और काकीनाड़ा से 530 सौ तीस किलोमीटर दक्षिण पूर्व में है और अगर हम आ... पूर्व मध्य अरब सागर में बना हुआ डिप्रेशन के बात करें तो वो पिछले छः घंटा में उत्तर उत्तर पूर्व के और बाढ़ के आज सुबह साढ़े ग्यारह बजे सतसठी दशमिक दो डिग्री ईस्ट में और सोलह दशमिक छः डिग्री नॉर्थ में स्थित है जो गुजरात की वेरावल से पाँच सौ किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में है और मुंबई से 660 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में है अगले अड़चालीस घंटा में इसको उत्तर उत्तर पूर्व के और बढ़ने का संभावना है और आज का मौसम प्रणाली ये है कि एक चक्रवात संचलन देखा गया है उत्तर हरियाणा में लोअर प्रोपोस्टरिक लेवल में और एक ट्राफ भी देखा गया है जो पूर्व मध्य अरब सागर में बना हुआ डिप्रेशन से होके पश्चिम मध्य प्रदेश तक स्थित है वो भी लेवल में है और इसके सिस्टम के बजाय में अगर हम अभी चेतावनी के बात करें आज डे वन अत्यंत भारी वर्षा के लिए रेड वार्निंग दिया गया है सौराष्ट्र का कोस्टल आंध्र प्रदेश में बहुत भारी वर्षा के लिए ऑरेंज वार्निंग दिया गया है पूर्व राजस्थान गुजरात उड़ीसा तमिलनाडु केरला कोस्टल कर्नाटका रॉयल सीमा में भारी वर्षा के लिए येलो वार्निंग दिया गया है पश्चिम मध्य प्रदेश तेलंगाना छत्तीसगढ़ गोवा को लक्षाद्वीप आंदा निकोबर में डे टू में अत्यंत भारी वर्षा के लिए रेड वार्निंग दिया गया है छत्तीसगढ़ ओडिशा कोस्टल आंध्र प्रदेश में बहुत भारी वर्षा के लिए ऑरेंज वार्निंग दिया गया है तेलंगाना रॉयल सीमा तमिलनाडु में और भारी वर्षा के लिए येलो वार्निंग दिया गया है गुजरात पूर्व राजस्थान विदर्भ मध्य महाराष्ट्र कोंकण गोवा कोस्टल नॉर्थ इंटीरियर कर्नाटका में केरला झारखंड गंजेटिक वेस्ट बंगाल में और डे वन डे टू में थंडर की पॉसिबिलिटी है पश्चिम भारत मध्य भारत दक्षिण भारत की अधिकांश स्थानों में डे थ्री में रेड वार्निंग दिया गया है भारी वर्षा के लिए ओडिशा, कोस्टल आंध्र प्रदेश में बहुत भारी वर्षा के लिए ऑरेंज वार्निंग दिया गया है सौराष्ट्र का छत्तीसगढ़ विदर्भ तेलंगाना में भारी वर्षा के लिए येलो वार्निंग दिया गया है गुजरात पूर्व मध्य प्रदेश बिहार झारखंड, गेंजेटी वेस्ट बंगाल कोंकण गोवा मध्य महाराष्ट्र में थंडर स्ट्रम की पॉसिबिलिटी है पश्चिम भारत मध्य भारत पूर्व भारत उत्तर भारत की अधिकांश स्थानों में डे फोर में बहुत भारी वर्षा के लिए ऑरेंज वार्निंग दिया गया है बिहार झारखंड, सौराष्ट्र कच्छ में भारी वर्षा के लिए योलो वार्निंग दिया गया है पूर्व उत्तर प्रदेश साब हिमालयन वेस्ट बंगाल असम मेघालय अरुणाचल प्रदेश गैंजेटिक वेस्ट बंगाल ओडिशा छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश गुजरात विदर्भ कोस्टल आंध्र प्रदेश में और थंडर की पॉसिबिलिटी है मध्य भारत पूर्व उत्तर भारत पश्चिम भारत की अधिकांश स्थानों में डे में ऑरेंज वार्निंग दिया गया है बहुत भारी वर्षा के लिए गुजरात बिहार साब हिमालयन वेस्ट बंगाल असम मेघालय में भारी वर्षा के लिए येलो वार्निंग दिया गया है अरुणाचल प्रदेश नागालैंड मणिपुर मिजोरम त्रिपुरा गेंजेटिक वेस्ट बंगाल झारखंड में और उस दिन ठंडा की पॉसिबिलिटी है मध्य भारत पूर्व भारत उत्तर पूर्व भारत की कुछ कुछ इलाका में और गुजरात सौराष्ट्र कच्छ में डे सिक्स में ऑरेंज वार्निंग दिया गया है बहुत भारी वर्षा के लिए आसाम मेघालय में और येलो वार्निंग दिया गया है भारी वर्षा के दौरान अरुणाचल प्रदेश नागालैंड मणिपुर मिजोरम त्रिपुरा में और उस दिन बिहार में ठंडा होने का पॉसिबिलिटी है और डे सेवेन में योलो अलर्ट दिया गया है भारी वर्षा के दौरान उत्तर पूर्व भारत में आगामी पांच दिनों में मछुआरा को तेजी हवा की दौरू बंकपसागर और अरब सागर के चिन्हित तो एरिया में जाने में निषेधाज्ञा है